पूरा साला पूरा कुल्ला डूब गया भाई, पूरा कुल्ला डूब गया। बारिश हो गई, पानी भर चुका है पूरे एरिया में। ओ भाई अबे मैं आया था चाय लेने, अभी मेरे को पता चला भाई कि पानी से नहीं पूरा डूबा डाबा पड़ा है। भाई हम खुद डूब जीवे। मजा क्या चलना याद है।